तो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके लिए हम हाजिर हैं एक जानकारी भरे वीडियोस के साथ। तो जैसा कि हमें पता है, सर्दी जुकाम और खांसी एक आम बीमारी है जो हर किसी को साल में 2-3 बार परेशान कर ही देती है। आमतौर पर देखा जाता है कि 7 दिनों में इसका प्रभाव स्वयं कम हो जाता है, लेकिन कभी कभी यह 3 हफ्ता तक भी परेशान कर सकता है। तो इसी उदाहरण रखते हुए आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसा सरल नुस्खा के बारे में जिससे आप एक ही दिन में सर्दी जुकाम खांसी और इत्यादि से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इस तरह की जानकारी भरे वीडियोस पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सर्दी जुकाम एक संक्रामक रोग है जो ऊपरी श्वसन तंत्र में आसानी से फैलता है, जिस कारण खांसी जुकाम, गले में खराश, नाक बहना और बुखार इत्यादि आते हैं। तो अब जानते हैं सर्दी जुकाम की परेशानियों से तुरंत छुटकारा पाने का उपाय। इसके लिए हमें मुख्यतः 3 औषधि की आवश्यकता है। सबसे पहले दिव्य स्वसाली प्रवाही, दूसरा स्वसाली रस और तीसरा सीतोपलादी चूर्ण। तो अब बात करते हैं इसके सेवन विधि के बारे में। सबसे पहले 1 कप गर्म पानी लेंगे और इसमें 3 चम्मच ये स्वसाली प्रवाही डालेंगे। और इसमें लगभग 2 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण डालेंगे। और लगभग 1 ग्राम स्वसाली रस। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे साथ साथ पी लेंगे। और इस प्रक्रिया को दिन में 3 बार अपनाएं। और इस काढ़े के सेवन से आपका सर्दी जुकाम खांसी और इत्यादि एक दिन में छूमंतर हो जाएगा। तो अब इस दिव्य स्वसाली प्रवाही के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। यह पतंजलि द्वारा निर्मित एक सिरप है जो कठिन सर्दी में भी तत्काल लाभ पहुंचाता है। और यहाँ पे आप सारी इंग्रेडिएंट्स देख सकते हैं। और इसका प्राइस है 80 रुपीज़ और 80 रुपीज़ में आपको 250 ml ये सिरप मिल रहा है। और यह स्वसाली रस और यह सीतोपलादी चूर्ण, यह दोनों श्वसन तंत्र के संक्रमण को मुक्त करता है। सीतोपलादी चूर्ण का प्राइस है 12 रुपये और इसमें टोटल 10 ग्राम पाउडर है। और स्वसाली रस का प्राइस है 25 रुपीज़ और इसमें आपको 10 ग्राम स्वसाली रस प्राप्त होता है। और आप यहाँ पे इसके इंग्रेडिएंट्स देख सकते हैं। तो आशा है आपको मेरा यह नुस्खा पसंद आया होगा। और यदि कोई सर्दी जुकाम और इत्यादि परेशानियों से जूझ रहा है तो वह इस काढ़े को अपना सकता है। और जब भी आपको सर्दी जुकाम और खांसी की प्रॉब्लम हो तो आप इस काढ़े को एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो आई होप मैंने आपको इस काढ़े के बारे में पूरी प्रक्रिया बता पाया हूँगा। और इस तरह के जानकारी भरे वीडियोस पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, निरोग रहें। धन्यवाद।